अस्सलामुअलैकुम। आज मैं आपके लिए बहुत ही जबरदस्त कल्याणी बिरयानी की रेसिपी लेकर आई हूँ और ये बहुत ही फेमस और डिलीशियस रेसिपी है और इसको मैं बहुत ही इजी और सिंपल तरीके से आपको बनाना बताऊंगी। तो चले इसको बनाना शुरू करते हैं। रेसिपी पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा से शेयर कीजिए। तो बनाना स्टार्ट करते हैं कल्याणी बिरयानी। सबसे पहले हम चावलों को भिगो के रख देंगे। आधा किलो हमने चावल लिए हैं बनास्पति। आप इसकी जगह गोल्डन राइस भी ले सकते हैं। अब ये हम इस तरीके से इसको मिक्स कर देंगे। फिर ये पानी हम निकाल लेंगे और साफ पानी डालकर इसको डिप करके तकरीबन 10 से 15 मिनट रख देंगे। अब हम चावलों को बॉईल कर लेंगे। पानी हमने जरा सा ज्यादा लिया, तकरीबन 1.5 लीटर के करीब। अब हमने जो चावल भिगो के रखे थे वो ऐड कर देंगे। अब हम इसमें 2 तेजपात, 4 अदद सब्ज इलायची, 4 अदद लौंग, 1 अदद मोटी इलायची, 8 से 10 काली मिर्च, 1 चम्मच जीरा, 1 चम्मच हम नमक ऐड करेंगे, 2 चाय के चम्मच ऑयल ऐड करेंगे। इससे चावल बहुत ही खिले खिले बनते हैं। ऊपर से हम इसको कवर कर देंगे। चावलों को हम 70% बॉईल कर लेंगे। ये आप देख सकते हैं चावल हमारे बहुत ही अच्छे से और खिले खिले बॉईल हो गए हैं। ये आप देख सकते हैं। अब हम इसका पानी निकाल देंगे। आधा कप से थोड़ा सा ज्यादा हमने ऑयल लिया है। 2 अदद प्याज लिए हैं जिनको मैंने रफली कटिंग कर ली है, ये ऐड करेंगे। प्याज को हम हल्का सा गोल्डन कर लेंगे। जब भी हमारे घर में गेस्ट वगैरह आते हैं तो हम कल्याणी बिरयानी उनके लिए बनाते हैं जो सबको बहुत ही पसंद आती है। इसलिए ये रेसिपी मैं आज आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। आप भी इस रेसिपी को अपने घर में जरूर बनाएं, आपको बहुत ही पसंद आएगी। और कमेंट्स में मुझे बताएं कि ये कल्याणी बिरयानी आपकी कैसी बनी। प्याज ने हल्का सा कलर चेंज कर लिया है। अब हमने आधा किलो चिकन लिए, ये ऐड करेंगे। चिकन को हम प्याज के अंदर अच्छे से फ्राई कर लेंगे। लेग के ऊपर हमने ये बड़े बड़े कट लगा दिए ताकि मसाला अंदर अच्छे से चला जाए। दो चाय के चम्मच लहसुन अदरक का पेस्ट शामिल करेंगे। अब हम 10 मिनट चिकन को अच्छे से फ्राई कर लेंगे। इसको हम तब तक फ्राई करेंगे जब तक ये कलर चेंज ना कर ले। दस मिनट हमने चिकन को अच्छे से फ्राई कर लिया है। अब हमने 2 अदद टमाटर लिए हैं जिनको मैंने इस तरीके से कट कर लिया है। टमाटर को सॉफ्ट होने तक हम इसको पकाएंगे। टमाटर हमारे सॉफ्ट हो गए। अब हम इसमें स्पाइसेस ऐड करेंगे। सुरख लाल मिर्च चाय का 1.5 चम्मच, 2 चाय के चम्मच हमने नमक ऐड कर दिया। चावलों को बॉईल करते वक्त भी हमने नमक डाल दिया था। एक चाय का चम्मच जीरा ऐड करेंगे। अब हम इसको बहुत ही अच्छे तरीके से इसकी बुनाई कर देंगे, तकरीबन 4 से 5 मिनट। चिकन की हमने बहुत अच्छे से बुनाई कर ली है। अब हम फ्लेम बंद कर देंगे। अब हम इसके अंदर दही शामिल करेंगे। 1 कप हमने दही ली है। फ्लेम को हमने इसलिए ऑफ किया है कि दही जल्दी से फट जाता है। अब हम इसको मिक्स करेंगे। अभी हमने फ्लेम ऑन नहीं किया। अब दोबारा से हम फ्लेम ऑन कर देंगे।
दही डालने के बाद हमने बहुत अच्छे से इसको मिक्स कर लिया है। अब हम इसमें आधा कप के करीब पानी ऐड करेंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए। ऊपर से हम इसको कवर कर देंगे। 7 से 8 मिनट हम इसको ऊपर से कवर कर देंगे ताकि चिकन अच्छे से गल जाए, पानी भी इसमें से ड्राई हो जाए। काफी हद तक इसका पानी ड्राई हो गया है और चिकन भी अच्छे से गल गया है। इसमें हमने थोड़ा थोड़ा सालन छोड़ दिया है। अब हमने जो चावल बॉईल किए थे वो ऐड करेंगे। इस तरीके से हम इसको फैला फैला कर डाल देंगे। ऊपर से हम इसको इक्वल कर लेंगे यानी सेट कर लेंगे। ऊपर हम इसके हरा धनिया ऐड करेंगे। 3 से 4 हरी मिर्चें दरमियान में से मैंने कट कर लिए। ब्राउन किए हुए प्याज ये ऐड करेंगे। ऊपर से हम कटे हुए लेमन डाल देंगे। चुटकी भर हमने येलो फूड कलर लिया है ये ऐड कर देंगे। 2 से 3 जगह हम इस तरीके से डाल देंगे। अब हम इसको दम लगा देंगे। पहले 7 से 8 मिनट हम आंच थोड़ी सी मीडियम रखेंगे, फिर उसके बाद हम आंच बिल्कुल स्लो कर देंगे। नीचे हमने तवा रख दिया ताकि चावल हमारे और चिकन जले ना। किलियानी बिरयानी हमारी बनकर तैयार है और ये कितनी खिली खिली बनी है और इसकी खुशबू और टेस्ट अमेजिंग। और इसको बिल्कुल हमने रेस्टोरेंट स्टाइल से बनाया है। अगर ये मेरी मजेदार सी रेसिपी आपको पसंद आए तो प्लीज लाइक कीजिए और ज्यादा से ज्यादा इसे शेयर कीजिए। और अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज सब्सक्राइब कीजिए और साथ ही दिए गए बेल आइकन को भी जरूर प्रेस कीजिए जो बिल्कुल फ्री है। और आप मुझे फेसबुक पर भी ज्वाइन कर सकते हैं। एक और मजेदार टेस्टी और न्यू रेसिपी के साथ फिर मिलेंगे। अल्लाह हाफिज।